नमस्कार दोस्तों, आज हम आप लोगों को बताएंगे कि इलाहाबाद हाई कोर्ट RO का जो टाइपिंग होने जा रहा है, इसकी प्रैक्टिस हम लोग कहाँ से करें। क्योंकि इलाहाबाद हाई कोर्ट का जो टाइपिंग होता है उसमें जजमेंट कॉपी ही डायरेक्ट दे दी जाती है, जिसमें उसमें काफ़ी लेंदी वर्ड होते हैं, डेट होते हैं, न्यूमेरिक की ज़्यादा होते हैं, न्यूमेरिकल ज़्यादा होते हैं, नंबर्स, स्पेशल कैरेक्टर्स भी होते हैं कुछ। तो उसकी प्रैक्टिस पहले से हमें करना होगी, क्योंकि बार बार जो तो प्रैक्टिस हम कर लेंगे हमें टाइपिंग करने में आसानी होगी, जाहिर सी बात है। तो इसकी प्रैक्टिस कहाँ से करें, मेन पॉइंट है कि इसकी प्रैक्टिस हम कहाँ से करें। प्रैक्टिस करने के लिए JR टाइपिंग का यूज हम लोग करते हैं, काफ़ी प्रचलित है। इसमें से JR टाइपिंग के यूज़ कैसे हम करेंगे जजमेंट टाइपिंग के लिए, आज हम आपको यही बताएंगे कि आप उसमें एक्सरसाइज ऐड कर सकते हैं। चलिए देखते हैं कैसे करेंगे। सबसे पहले हम अपना ब्राउज़र खोलेंगे। ब्राउज़र में यहाँ हम टाइप करेंगे AHC जजमेंट, सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद यहाँ पहला लिंक खुल जाएगा ऑफिशियल वेबसाइट इलाहाबाद हाई कोर्ट का। यहाँ जजमेंट आर्डर में क्लिक करेंगे। यहाँ पे देखेंगे ढेर सारे आर्डर्स और जजमेंट आए रहेंगे, लिस्ट, कोई भी रीट। तो यहाँ पे हम पहला सेलेक्ट करते हैं। उसके बाद यहाँ कैप्चा कोड आ गया, कैप्चा कोड हमने डाल दिया। कैप्चा कोड यहाँ पर डालने के बाद सबमिट पे क्लिक करेंगे। सबमिट करने के बाद पूरी इलाहाबाद की जो है जजमेंट खुल के चली जाती है। फिर यहाँ पे क्या किया, मैंने इसको पूरा सेलेक्ट कर दिया, लगभग 1000 वर्ड, पूरी भी सिलेक्ट कर सकते हैं 1000 वर्ड तक। यहाँ पे मैंने इसको सेलेक्ट करके कॉपी कर लिया। कॉपी करने के बाद इसको मिनिमाइज करेंगे और फिर यहाँ पे हम क्या करें, नोटपैड में से क्या करेंगे, पेस्ट कर देंगे। नोटपैड में खोलने के बाद इसको हमने यहाँ पे नोटपैड पे पेस्ट कर दिया। इसको वर्ड ड्राइव स्क्रॉल कर दिया, वर्ड ड्राइव ठीक है। यहाँ पे मैंने इसको सेव कर दिया। सेव करने के बाद इसको मैंने रीनेम कर देता हूँ AHC3, ठीक है। उसके बाद अब हम JR टाइपिंग ओपन करेंगे। यहाँ पे जाएंगे, टाइप स्किल टेस्ट पे लॉगिन करेंगे। यहाँ पे मैंने पहले से ऐड कर दिया है, इसलिए यहाँ पे पहले से दिखा रहा है। आप यहाँ पे लोड एक्सरसाइज पे क्लिक करेंगे। डेस्कटॉप, जहाँ पे आपकी फ़ाइल हो, डेस्कटॉप सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे HC3 अपनी फ़ाइल जो है यहाँ पे ऐड करेंगे, ओपन करेंगे। जैसे ओपन करेंगे यहाँ ऐड द एक्सरसाइज और फर्दर यूज़ सक्सेसफुली सेव दिखा रहा है। पूरी हमारी फाइल इलाहाबाद हाई कोर्ट की आ गई है। अब इसको हम प्रैक्टिस कर सकते हैं। जैसे यहाँ टाइप टेस्ट पे क्लिक करेंगे, हमने सेट कर दिया है अपना। यहाँ पे टाइप टेस्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं कि पूरी आ गया है। अब हम इसको टाइप करेंगे। यहाँ पे आपकी स्पीड भी दिखाती रहेगी। अब इस वर्ड को हम बार बार इसको प्रैक्टिस कर सकते हैं, जिससे हमारा टाइपिंग प्रैक्टिस अच्छी से हो सके। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि अगर आपके पास JR टाइपिंग नहीं है तो आप हमें कमेंट करके बताइएगा, हम आपको उसका लिंक प्रोवाइड कर देंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। थैंक यू।